কি করছো বলো? লোকের খাবার এসে খাচ্ছো। हमें फिर बंगाली क्यों बोलते हो लड़कियां? क्या कर रहे हो तुम? खाना खा रहे हैं, दिख नहीं रहा है? लोग मांग के खाना खा रहे हो? क्या है भैया? पागल हो क्या? क्या कर रहे हो? सम्मानी के साथ बैठ के खाना खा रहे हो, देखना है? जाओ यहाँ से जाओ जाओ। एक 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 अरे! क्या मिर्ची मिर्ची ज्यादा है उसमें? जाओ। देखो उसमें क्या है क्या है? अरे पागल हो क्या? पागल हो? इंसान जाओ यहाँ से। ये लो है। Excuse me भैया। Excuse me। ये हमारा था। ये हमारा था। आपको लेना आप मंगवा लीजिए ना। अच्छा ठीक है, हम मंगा ले रहे हैं। अरे अरे क्या है इसमें? देखो थोड़ा मिर्ची डालिए ना भैया। भाई खरीद ले। ओह सॉरी सॉरी, खाओ खाओ, भूख लगा था ना, जरा खा लिया, सॉरी। You should have asked, ना? अरे क्या कर रहे हो? क्रिकेट खेल रहा हूँ। मेरा पीछे पीछे क्यों आ रहे हो? सुनो ना क्या है उसमें, देखो। अरे तो ये सही नहीं है भाई, ये अब आप साइड में हटो, अब साइड में हटो, खाने दो हमें। कौन है? आओ ना। कौन है? साइड हो ना आप। अरे कौन क्या कर रहे हैं? हमारा फेर। I think it's too hungry today. I think आपको लंच नहीं मिला आज? लंच? गर्लफ्रेंड से झगड़ा हो गया क्या? My God. कैसे जाओगे? जाओ यहाँ से जाओ। मुझे नहीं सॉरी देना। सॉरी, भूख लगी है बहुत। नहीं, जाओ यहाँ से। खाओ, गरीब का बद्दुआ लगेगा। हाँ जाओ। बेगैरत औरत। अबे ओ क्या हो रहा? बाप का शादी में खा रहा है कोई? अरे नहीं भैया, खाइए ना। क्या कह रहा? हाँ? मेरे से बात कर रहे हो? खा रहा हूँ, क्या है, खाओ ना अपना। इतना महंगा फोन लेके चल रहा है। खाइए खाइए, नहीं खाइए, आप खाइए आप खाइए आप खाइए। नहीं आप ही खाइए, हमको नहीं खाना और नहीं खाना। अरे भैया घर से खाना लेके आए। कौन है आदमी? इसको भागा। हाँ? क्या हो गया? आपका बाल हो गया भाई, हो गया। This is really wrong. ओए, हो गया। क्या हुआ? You want to have it, you can take it. हाँ, Really, ऐसे नहीं होता है। गिव मी। ऐसे थोड़ी होता है। छी Oh यार, my God. खा रही है क्या बे? ऐसे कौन खाता भाई? Exactly. पेट